हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज हम आप लोगों के साथ फिर से शेयर करेंगे। आप लोगों को पता है क्योंकि आप लोग थंबनेल और टाइटल देख चुके हो, तो आप लोगों को पता है। तो फिर से मैं बोल देती हूँ कि आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे स्टिचिंग चैलेंज का एक वीडियो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये जो स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो है, ये तो मतलब बहुत रिक्वेस्ट आता है। तो हम ऐसा होता है कि रेगुलर क्या स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो हम शेयर करें, तो इसलिए कभी कभार थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं, कुछ और अलग तरीके का वीडियो डालते हैं। तो आज सोचा कि काफ़ी दिन हो गया है, तो चलो आज एक वीडियो डाल देते हैं, आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। स्टिचिंग चैलेंज का जो वीडियो है वो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। किससे? ये देखिए, एक पेपर का टुकड़ा। तो इससे मैं बहुत बार कर चुकी हूँ, तो आज हम इससे ही कर रहे हैं। ठीक है, अब देखने वाली बात यह है कि हम ये पेपर के टुकड़े से कितना स्टिचिंग कर पाते हैं। तो चलिए। एक हुआ। दो। तीन। चार। 5। 6। अब नहीं हो रहा है, तो 6 तक मैं कर पाई हूँ। तो आज का ये स्टिचिंग चैलेंज का वीडियो 6 तक ही है। सो फ्रेंड्स, हमारा ये छोटा सा वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। और साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं कोई न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।